आमतौर पे कफ कोल्ड हो जाता है, फीवर आ जाता है, तो इसमें काफी हद तक वात और कफ बढ़ा हुआ होता है अगर वो सीजनल चेंज पे हुआ है। तो उसकी चिकित्सा बताता हूँ। जैसे आपके घर में लौंग है, काली मिर्च है, दालचीनी है, तेज पत्ता है, अदरक है, तुलसी है, बहुत है। आप इनको थोड़ी थोड़ी मात्रा में इनका काढ़ा बना लीजिए, सुबह शाम खाली पेट पी लीजिए। अगर उसमें आपको लग रहा है कि कफ ज्यादा बन रहा है, पंसारी से मुलेठी पिलाइए, थोड़ी सी मुलेठी डाल लीजिए। अगर आप ये काढ़ा पी रहे हो, आपकी निश्चित इम्यूनिटी अपने आप बूस्ट हो जाएगी और आपको बीमार नहीं पड़ने देगा। कई लोगों की बॉडी होती है कि अक्सर वो सीजन चेंज होने पे बीमारी पड़ती है। तो भैया सीधी सी बात है, सीजन चेंज हो रहा है, उससे 10 दिन पहले पीना चालू कर दो। आधा कप सुबह, आधा कप शाम, आपकी इम्यूनिटी होगी स्ट्रॉन्ग।